तो फाइनली गाइस हमारे गेम के अंदर ये बिग प्लेन का जो कंट्रोल्स है वो ऐड हो चुका है। तो अगर आप चैनल पे नए हो तो क्या कर रहे हो, जल्दी से जाके लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। और अभी हम लोग बताने जा रहे हैं उसका चीट कोड, तो बने रहिएगा वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। तो उसका जो चीट कोड है वो है 212198। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।